इंजन कंपार्टमेंट से नॉइस में कमी है, जैसा कि आप देख रहे हैं। एसी कंप्रेसर फ्लू डैमेज है और इसकी बेल्ट भी। तो इस नॉइस को ख़त्म करने के लिए इसी कंप्रेसर और उसकी बेल्ट को हम रिप्लेस कर रहे हैं। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। वीडियो पसंद आई तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें और शेयर भी करें।